अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। इब्तदा है रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। अल्लाह ताला आप सबको और हमें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मैसी 240 ओल्ड मॉडल का अगले हिस्से का मुकम्मल काम। उसका लिफ्टी पम्प चेंज किया, उसके अगले हिस्से की मुकम्मल ग्रीस की, मुकम्मल हब सफाई की है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो में एंड तक हमारे साथ जुड़े रहें। और जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। वीडियो में एंड तक हमारे साथ जुड़े रहें। वीडियो करते हैं शुरू।